हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू फार्माकोलॉजी एमबीबीएस। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम और उसमें काम में आने वाली मेडिसिन। तो रेस्पिरेटरी सिस्टम में हम दो चीज़ें पढ़ेंगे। फर्स्ट इज़ कॉफ एंड सेकंड इज़ एस्थमा। अस्थमा बोलो या एस्थमा बोलो, ठीक है। अब कॉफ से शुरुआत करते हैं। कॉफ मीन्स खांसी। खांसी कितने टाइप की होती है? दो टाइप की, प्रोडक्टिव एंड नॉन प्रोडक्टिव। प्रोडक्टिव खांसी से मतलब क्या है? जिसमें प्रोडक्शन हो रहा है। प्रोडक्शन किसका? बलगम का, ठीक है। बलगम का प्रोडक्शन हो रहा है तो। और दूसरी नॉन प्रोडक्टिव जो कि है हमारी सूखी खांसी। तो जिस बलगम वाली खांसी में म्यूकस का प्रोडक्शन हो रहा है, उसमें हमारा मेन टारगेट क्या रहता है कि हम या तो ऐसी दवाई काम में ले जो उसे बाहर निकाले, या फिर ऐसी दवाई काम में ले जो उसे रेस्पिरेटरी एपिथेलियम जो है उससे डिटैच करे, उस म्यूकस का लाइसिस करे, ठीक है। तो हमारे पास दोनों ग्रुप की ड्रग्स हैं। शुरुआत करते हैं प्रोडक्टिव कफ से। हाँ, तो ये म्यूकस को बाहर निकालने में हेल्प कर रहे हैं। तो इनका एक्शन क्या होगा? म्यूकोकाइनेटिक्स पे, म्यूकोकाइनेटिक एक्शन, ठीक है। जो नॉन प्रोडक्टिव कफ है उसका एक्शन रहता है कफ सेंटर्स को सप्रेस करना। तो जो एक्सपेक्टोरेंट्स है हमारे पास, वो क्या करते हैं? जो भी म्यूकस है जो रेस्पिरेटरी एपिथेलियम से अटैच्ड है, जो उससे चिपका हुआ है, हम उसमें या तो सिक्रेशन को बढ़ा देंगे, वाटर सिक्रेशन को बढ़ा देंगे जिससे वो बल्की होगा। इमेजिन ये नॉर्मली म्यूकस है जो अटका हुआ, अगर हम उसमें वाटर सिक्रेशन को बढ़ा देंगे तो वो बल्की हो जाएगा। बल्की होने से हेवी होगा और इजीली एक्सपेल आउट हो जाएगा, उसे बाहर निकाल सकते हैं। तो एक्सपेक्टोरेंट्स क्या करते हैं? सिक्रेशन को बढ़ाते हैं। कौन कौन से हमारे पास मेडिसिन के एग्जांपल है? पोटेशियम सिट्रेट, पोटेशियम आयोडाइड, अमोनियम क्लोराइड और ग्वाइफेनिसिन। इन तीनों में से कोई भी रैशनली यूज़ नहीं होता है। इन तीनों का यूज़ बहुत कम देखने को मिलेगा। अगर किसी का यूज़ देखने को मिलेगा तो वो है ग्वाइफेनिसिन। जितने भी कफ सिरप आते हैं जो बलगम वाली खांसी के लिए होते हैं, उनमें ग्वाइफेनिसिन देखने को मिलेगा, ठीक है। अब हमने उसको बल्की बनाया, कफ कम था उसको हमने बल्की बनाया ताकि वो हैवी और बाहर निकले। लेकिन उस रेस्पिरेटरी एपिथेलियम से जहाँ वो अटका हुआ है, हमें उसे डिटैच भी तो करना है, या फिर उसका लाइसिस करना पड़ेगा, तभी जाके वो बाहर आएगा। तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं म्यूकोलाइटिक्स। म्यूकोलाइटिक्स क्या कराते हैं? म्यूकस का लाइसिस करवाते हैं। और इसके हमारे पास क्या क्या एग्जाम्पल है? ब्रोमहेक्सिन, एम्ब्रोक्सोल और एसिटाइल सिस्टीन। ब्रोमहेक्सिन और एम्ब्रोक्सोल ये दोनों सिमिलियर है। फ़र्क क्या है? ब्रोमहेक्सिन, एम्ब्रोक्सोल, इसका ब्रोमहेक्सिन का मेटाबोलाइट है एम्ब्रोक्सोल, ठीक है। और तीसरा हमारे पास एग्जांपल है एसिटाइल सिस्टीन। अच्छा, ये जो ग्वाइफेनिसिन है वो यूएस एफडी अप्रूव्ड है। तो ज़्यादातर कफ सिरप जो देखोगे उसमें ये भी मिलेगा और ये भी मिलेगा। इसका क्वेश्चन भी आता है कि वाई एक्सपेक्टोरेंट्स आर यूज्ड विथ म्यूकोलाइटिक्स फॉर प्रोडक्टिव कफ। क्यों? क्योंकि ये रेस्पिरेटरी एपिथेलियम है, यहाँ पे म्यूकस अटैच्ड है, स्टिक जुड़ा हुआ है उससे, है ना। हम क्या करेंगे? उसका लाइसिस भी हो और वो बल्की हो के बाहर भी निकले। तो हमें दोनों एक्शन चाहिए, सिक्रेशन भी बढ़े वहाँ पे ताकि वो बल्की हो सके, और उसका लाइसिस हो ताकि हम उसे ईज़िली एक्सपेल आउट कर सकें, उसे ईज़िली बाहर निकाल सकें, ठीक है। ये हो गया हमारा बलगम वाली खांसी, जिसे प्रोडक्टिव कफ कहते हैं, ठीक है। उसके बाद हम आते हैं नॉन प्रोडक्टिव कफ पे, यानी कि सूखी खांसी। तो सूखी खांसी के लिए हम क्या यूज़ करेंगे? एंटी टसिव्स। टसिव्स मीन्स खांसी, और जो खांसी को रोक दे वो
एंटीटसिव्स। अब हमारे पास 3 टाइप के एंटीटसिव्स हैं। अच्छा, उससे पहले कि सूखी खांसी हो क्यों रही है, या तो कोई इरिटेशन है थ्रोट के अंदर, रेस्पिरेटरी एपिथेलियम पे कोई ऐसे सब्सटेंस हो जो इरिटेट कर रहे हो, तो हम एक तो इरिटेशन को कम करेंगे, और कई बार हो सकता है कि बिना इरिटेशन के कफ सेंटर्स वो स्टिमुलेटेड है और कफ सेंटर्स स्टिमुलेशन दे रहे हैं कि खांसी हो। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, एंटीटसिव्स में जहाँ हमें खांसी रोकनी है हम यूज़ करेंगे ओपियोइड्स। अच्छा, ओपियोइड्स की बात आती है तो सबसे पहले ओपियोइड के नाम पे हमें याद आना चाहिए मॉर्फिन। पर सबको पता है कि मॉर्फिन इजीली अवेलेबल होने वाली ड्रग नहीं है और उसके बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट है। कैसे साइड इफ़ेक्ट, जैसे उसका एडिक्शन होता है, नशे होते हैं, और रेस्पिरेटरी सेंटर्स को भी सप्रेस करता है, पूरी बॉडी को सप्रेस करता है। तो हम ओपियोइड्स में मॉर्फिन यूज़ न करके हम यूज़ करते हैं उसी के एनालॉग्स, उसी जो ओपियोइड्स जो वैसा ही काम करते हैं, वो है कोडीन और फोलकोडीन। ये 2 एग्जांपल आप याद कर लो। अच्छा, सिर्फ ओपियोइड्स ही है, ऐसी ड्रग्स हैं नहीं जो खांसी को रोके। हमारे पास कुछ ऐसी ड्रग्स भी है जो नॉन ओपियोइड है और खांसी को रोकती है, जो कफ सेंटर्स हैं उनको सप्रेस करती है। अच्छा, जो ओपियोइड है कफ सेंटर्स में ओपियोइड रिसेप्टर्स पे काम करता है और उन्हें ब्लॉक करता है। ठीक है, फिर आते हैं हम नॉन ओपियोइड्स में। नॉन ओपियोइड्स में हमारे पास नोस्केपिन है और डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन। ये बहुत इम्पोर्टेंट है, तुम्हें ये एंटीटसिव्स में एटलीस्ट ये याद होना चाहिए। अच्छा, ओपियोइड्स वाले ओपियोइड रिसेप्टर्स पे काम कर रहे हैं, तो डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन कहाँ करेगा, ये करेगा सिंथेटिक सेंट्रल NMDA रिसेप्टर इन पे, और वहाँ का क्या करता है, एंटागोनिज्म मतलब उनको ब्लॉक करता है, एक तरह से याद रख लो। ठीक है, उसके बाद हम आते हैं ओपियोइड्स हो गए, नॉन ओपियोइड्स हो गए। फिर ये तो हमने कफ सेंटर्स को सप्रेस कर दिया। अब जो इरिटेशन हो रही है उससे रोकने के लिए हम क्या काम में लेंगे, उसे रोकने के लिए हम यूज़ में लेंगे एंटीहिस्टामिनिक्स। अब कौन कौन से एंटीहिस्टामिनिक्स है हमारे पास, क्लोरफेनिरामिन, प्रोमेथाजिन और डाइफेनहाइड्रामाइन। ठीक है, डाइफेनहाइड्रामाइन, इसको साथ पढ़ सकते हो। तो ये 3 ड्रग्स है हमारे पास एज एंटीहिस्टामिनिक्स। अब जब कॉम्बिनेशंस की बात आती है कि हमें कफ सिरप में कैसे कॉम्बिनेशन मिलेंगी, कैसे हमें वो दवाई मिलेगी। ठीक है, तो प्रोडक्टिव कफ में क्योंकि हमें एक्सपेक्टोरेंट भी चाहिए, हमें म्यूकोलाइसिस भी चाहिए, तो एक एक्सपेक्टोरेंट होगा हमारे पास, और म्यूकोलाइटिक्स में से ब्रोमेक्सिन हो सकता है, या फिर एम्ब्रोक्सोल हो सकता है, या एसिटाइलसिस्टीन हो सकता है। उसके अलावा एक एक्स्ट्रा ग्रुप ऑफ ड्रग्स है जो होते हैं ब्रोंकोडाइलेटर्स। कौन कौन से हैं, साल्ब्यूटामोल एंड टर्ब्यूटालिन। इनका एक्शन क्या होता है, ये ब्रोंको डायलेटिंग एक्शन होता है, क्योंकि जो ब्रोंकोस्पाज्म होता है, ब्रोंकोस्पाज्म ये एक तरह से कॉफ को एग्रीवेट करता है, मतलब खांसी को बढ़ा देता है, या फिर हो सकता है कि सिर्फ ब्रोंकोस्पाज्म की वजह से खांसी हो रही हो, तो इसके लिए हम ब्रोंकोडाइलेटर्स यूज़ करते हैं। और खांसी से पेशेंट को ब्रीथिंग डिफ़िकल्टी भी होती है, तो अगर हम ब्रोंकोडाइलेशन करेंगे तो उसको सांस लेने में आसानी होगी, तो ये उसके एक्शन है ब्रोंकोडाइलेटर्स के। अच्छा, तो ये हो गया प्रोडक्टिव कफ का कॉम्बिनेशन कि गुआइफेनेसिन होगा, इनमें से कोई एक होगा, और एडजुवेंट में से कोई एक होगा। अब जब नॉन प्रोडक्टिव कफ पे आते हैं, सूखी खांसी पे आते हैं, तो एंटीटसिव्स में से इनमें से कोई हो सकता है, या फिर ज़्यादातर कॉम्बिनेशन देखने को मिलेंगे डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन और क्लोरफेनिरामिन के, क्योंकि हमें एंटीहिस्टामिनिक एक्शन भी चाहिए
और कफ सेंटर को भी सप्रेस करना है और इरिटेशन को भी सप्रेस करना है। तो कोई सा भी पॉसिबल कॉम्बिनेशन हो सकता है, ठीक है। इसके साथ हमारा कॉफ पे लेक्चर, खांसी पे लेक्चर ख़त्म होता है। अब हमारा जो अगला लेक्चर है वो है एस्थमा पे, जो थोड़ा बड़ा लेक्चर होने वाला है, इससे थोड़ा सा बड़ा, ठीक है।